पता है आज मैंने स्पाइरल पोटैटो बनाने का एक नया निंजा टेक्निक सीखा है। इसके लिए मैंने 2 कबाब स्टिक ले लिए थे और उसके बीचों बीच आलू को रख के पहले सीधा और फिर तिरछा करके थोड़ा काट लिए थे। अब एक बोल में सारे आलू के पीसेस को रखकर ऊपर से गर्म पानी और थोड़ा सा नमक ऐड कर देना है। देर सोख होने के बाद आलू के पीसेस ऐसे खुल जाएंगे। फिर इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर, रेड चिली पाउडर, काली मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर। अब सारे मसालों के साथ मैरिनेट करके इसे डीप फ्राई कर लेना है और फ्राई करते टाइम फ्लेम को मीडियम टू लो करके रखना, सो दैट जितना स्लो ये कुक होगा उतना ही ये क्रिस्पी और क्रंची बनेगा। चलो अब इसे टेस्ट करके देखते हैं कि कैसा बना है। वाह, मुझे तो बहुत ही टेस्टी लगा। आप लोग भी घर में बना के ट्राई